ओ भाई साहब, ये क्या? ये पटरियों पे ईंट किसने रख दी? अगर गलती से ड्राइवर ने ट्रेन चला दी तो पटरी से नीचे उतर आएगी ट्रेन। एक काम करता हूँ, जाके ड्राइवर को बता देता हूँ। What? ओए ये क्या? ट्रेन के नीचे गाय घुसी हुई है और ट्रेन ने हॉर्न भी बजा दिया। अगर ड्राइवर ने गलती से ट्रेन चला दी तो गाय कुचली जाएगी। मैं फटाफट से जाके बचा लेता हूँ। फाइनली जान बचा ली गाय की मैंने। इसी बात पे सब्सक्राइब